भारतीय दूरसंचार निगम लिमिटेड अजमेर में लाइनमैन के पद पर तैनात एक कर्मचारी ने बीती रात अज्ञात कारणों के चलते कुएं में कूदकर आत्महत्या कर ली। मृतक 2 बच्चों का पिता था। अलवर गेट थाना पुलिस की माने तो धोलावाटा निवासी हिमांशु टाक जीपीओ के पास भारतीय दूरसंचार कार्यालय में लाइनमैन के पद पर तैनात था। वह मानसिक रूप से परेशान चल रहा था, जिसने मंगलवार अलसुबह 3 बजे धोलावाटा में कुएं में छलांग लगा दी। सुबह जब हिमांशु घर में नहीं दिखा तो परिजन ने उसकी तलाश शुरू की। उसी दौरान कुएं में किसी व्यक्ति का शव तैरने का हल्ला हुआ तो वे झोंगा जी के कुएं पर पहुंच गए और हिमांशु का शव देखकर पुलिस को सूचित कर दिया। अलवर गेट थाना पुलिस ने बताया कि मृतक के शव का मंगलवार को जेलन अस्पताल से पोस्टमार्टम कराने के बाद शव परिजनों को सौंप दिया। सुबह धोलावाटा में 3 बजे के आसपास हमारे मोहल्ले के एक लड़के ने सुसाइड कर लिया, जिसका नाम है शादी, और ऑफिस में उसे हिमांशु टाक कहते हैं और उसके पिताजी का नाम है स्वर्गीय विजय सिंह टाक। काफ़ी दिनों से मानसिक अवसाद में चल रहा था और घर वालों को रात को वो टीवी देख रहा था। रात को देखा तो घर वाले उसकी मम्मी उठी, टीवी चालू थी, उसको ढूंढा, नहीं मिला आसपास, तो आसपास कहीं ढूंढा लेकिन कहीं नहीं मिला। सुबह किसी मोहल्ले वाले ने समाचार दिया कि ये कुएं में कोई गिरा हुआ है। जब उसे कुएं से बाहर निकाला गया तो पता चला कि हिमांशु टाक विजय सिंह टाक, जो कि धोलावाटा निवासी है, ये BSNL में सर्विस करता था और काफ़ी समय से मानसिक अवसाद में चल रहा था, जिसकी वजह से इसने घर से कब निकला था? घर से लगभग इसकी मम्मी को रात को पता चला 3 बजे। इसकी मम्मी टॉयलेट वगैरह करने के लिए उठी हुई, उस समय उसकी मम्मी को पता चला कि भाई चालू नहीं है, टीवी चालू है। तो कहाँ गया, ढूंढा, आसपास कहीं नहीं मिला। शादीशुदा है? हाँ, शादीशुदा है, 2 बच्चे हैं और अभी लेटेस्ट ही नया मकान भी बनाया है इसने। ऐसी कोई परेशानी थी, मानसिक। कहाँ करने वाला है? धोलावाटा गाँव अजमेर। ये कुआं किसका था? ये कुआं चौगाजी का था, चौगाजी के धोलावाटा गाँव में। ठीक है, आपका पूरा नाम? गोपाल सिंह चौहान, वार्ड 36 से पार्षद। जो सोर्स से जारी थी, आज इसका फाइनल रिहर्सल हो रहा है। 15 अगस्त से पहले कल का बच्चों को ट्रैक मिलता है तैयारी के संबंध में फाइनल। उसी से भी एक दिन पहले हमारे स्तर से एक फाइनल रिहर्सल होता है, जिसमें परेड और ये जो कल्चरल प्रोग्राम होते हैं उसका सामूहिक फाइनल का ड्रेसअप और उसके साथ में होता है रिहर्सल। वो आज की तैयारी है हमारी तरफ से, प्रशासनिक सारी तैयारियां संपन्न की जा चुकी है और सभी बड़े उत्साह और उमंग के साथ में 15 अगस्त मनाने के लिए तैयार है। महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय में छात्र संघ चुनाव पर संकट मंडराया हुआ है, जिसको लेकर छात्रों ने मंगलवार को आक्रोश जताया। पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष मोहित जैन व NSUI छात्र नेता श्रीलाल तंवर के नेतृत्व में
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन सहित चुनाव लड़ने वाले छात्र नेताओं ने एक जाजम पर लामबंद होकर विश्वविद्यालय मेन गेट पर टायर फूंककर प्रदर्शन किया और डीन छात्र कल्याण को ज्ञापन सौंपा। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी के छात्र संघ संविधान के नियम 8D में स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि छात्र संघ चुनाव के लिए रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति कुलपति करेगा एवं नियम में इंगित है कि चुनाव लड़ने वाले छात्र नेताओं को अलग से स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से हाल में लगे छात्र नेताओं के बैनर हटाए गए हैं, जिसको छात्र संगठन बर्दाश्त नहीं करेंगे। रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति नहीं होने से छात्र नेताओं में भारी रोष है। एबीवीपी व एनएसयूआई सहित अन्य छात्र संगठनों ने चेतावनी दी है कि जल्द मांगे पूरी नहीं की गई तो अजमेर संभाग के सभी कॉलेजों में धरना प्रदर्शन किया जाएगा। छात्र संघ व जितने भी छात्र नेता यहाँ पर चुनाव की तैयारी कर रहे हैं और अन्य छात्र संगठन के लोग हैं, यहाँ पर हमने सबसे बातचीत करी थी। जितने भी छात्र संघ के पूर्व में प्रत्याशी रहे हैं वो भी यार यहाँ पर मौजूद है। हमारी सिर्फ 2 मांगे थी हमारी प्रशासन से और राजभवन से कि जो रिटर्निंग ऑफिसर की नियुक्ति है होती है विश्वविद्यालयों के अंदर। राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर रिटर्निंग ऑफिसर की नियुक्ति हो गई, उदयपुर विश्वविद्यालय के अंदर रिटर्निंग ऑफिसर की नियुक्ति हो गई, जोधपुर में हो गई, लेकिन अजमेर यूनिवर्सिटी के अंदर आज तक रिटर्निंग ऑफिसर की नियुक्ति नहीं हुई है। जबकि ये नियम है विश्वविद्यालय संविधान का कि चुनाव की तारीख से 10 दिन पहले तक रिटर्निंग ऑफिसर नियुक्त करना है। यानी 27 को चुनाव है तो 17 अगस्त तक रिटर्निंग ऑफिसर इनको नियुक्त करना पड़ेगा। प्रशासन जिस भाषा में समझना चाहेगा सभी छात्र संगठन उस भाषा में समझाने के लिए तैयार है। कानून हाथ में हम लेंगे नहीं, लोकतांत्रिक तरीके से हम अपनी लड़ाई लड़ेंगे। हम प्रशासन से मांग करते हैं कि लिंगो सिफारिशों के आधार पर ही प्रशासन परिसर के अंदर एक हमें जगह उपलब्ध कराई जाए जहां पर जो चुनाव लड़ने वाले छात्र संगठन है, छात्र नेता है, चाहे किसी भी दल के हो, कोई सी भी पोस्ट के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, उनको एक निश्चित स्थान दिया जाए। गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर के अंदर भी प्रशासन की दादागिरी चरम पर चल रही है। वहां पर छात्र नेताओं को तंग किया जा रहा है, वहां पर पोस्टर नहीं चिपकने दे रहे। ये कॉलेज प्रशासन, विश्वविद्यालय प्रशासन, जिला प्रशासन हर बार छात्र नेताओं को दबाने का काम करता है कि भाई आचार संहिता की धज्जियां मत उड़ाओ। विश्वविद्यालय प्रशासन, कॉलेज प्रशासन आचार संहिता की धज्जियां उड़ा रहा है, क्योंकि लिंगो समिति के अंदर साफ लिखा हुआ है कि चुनाव लड़ने वाले छात्र नेताओं को यहाँ पर स्थान आपको उपलब्ध कराना उनका हक है। प्रशासन ये उपलब्ध नहीं करा रहा है। इस पूरी मांगों को लेकर आज एबीवीपी एनएसयूआई छात्र संघ पुराने छात्र नेताओं ने यहाँ पर ज्ञापन दिया है, प्रदर्शन दिया है। अगर ये हमारी मांगे नहीं मानी गई 17 तारीख के आसपास, अगर ये हमारी दोनों मांगे नहीं मानी गई, जल्द हम बड़ा आंदोलन करेंगे। सभी कॉलेज के कैंपस में हमारी बात हो चुकी है सभी छात्र नेताओं से अजमेर संभाग में, और पूरे अजमेर संभाग के कॉलेजों पर ताला लटकेगा, जिसकी समझ जिम्मेदारी राज्य सरकार, राजभवन और विश्वविद्यालय प्रशासन की होगी। अभी आपने ज्ञापन दिया, आपको क्या आश्वासन दिया? आश्वासन हमें दिया, डीन महोदय साहब को हमने ज्ञापन दिया था। उन्होंने कहा कि रिटर्निंग ऑफिसर की जो व्यवस्था करनी है वो आज या कल के अंदर हम कर लेंगे, और जो पोस्टर लगाने वाली व्यवस्था है वो भी है बैठ के हम निश्चित कर आपको स्थान उपलब्ध करा देंगे। मोहित जैन, पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष, एमडीएस यूनिवर्सिटी अजमेर। अजमेर ट्रक ट्रांसपोर्ट संघ के पदाधिकारियों ने आज जिला कलेक्टर के समक्ष उपस्थित होकर पिछले दिनों प्रशासन द्वारा दिए गए ट्रांसपोर्ट नगर शिफ्ट करने के निर्देशों के मामले में एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में ट्रांसपोर्ट नगर शिफ्ट करने में आ रही समस्या बताते हुए 6 माह का समय दिए जाने की मांग की गई है। संघ के पदाधिकारियों का कहना है कि कुछ व्यापारियों को अभी तक ट्रांसपोर्ट नगर में भूखंड आवंटित नहीं हुए हैं और वहां पानी की सुविधा भी नहीं है, इसलिए पहले भूखंड आवंटित किए जाएं, उसके बाद सभी ट्रांसपोर्ट व्यवसायी ट्रांसपोर्ट नगर में शिफ्ट हो जाए। अब आप क्या करेंगे? कलेक्टर साहब से मिलने के लिए आए थे, अपनी समस्या उनको बताने आए थे कि ट्रांसपोर्ट नगर इतनी जल्दबाजी में शिफ्ट होना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो अभी इस समय जो ट्रांसपोर्टर काम कर रहे हैं उनके पास में भूखंड नहीं है, क्योंकि उन लोगों ने 15 साल से ही काम करना शुरू किया है, जबकि ट्रांसपोर्ट नगर को बसे हुए और बने हुए मतलब जो कागजों में है उसको काफ़ी समय हो चुका है। तो इस समय जब तक अगर ट्रांसपोर्टर जो बचे हुए हैं जो काम कर रहे हैं, जिनकी वजह से सरकार कहती है कि जाम लगता है, अगर वो उनको जगह नहीं मिलेगी तो उनका वहाँ पे जाना मुश्किल है। अब कलेक्टर साहब ने कहा कि अगर आप 15 तारीख तक नहीं जाओगे तो हम आपको मतलब एक्शन में आकर के 24 आवर्स की नो एंट्री लगा देंगे। तो इसके लिए ऐसा है कि एकदम इतना जल्दबाजी में निर्णय लेना ठीक नहीं है। हमने ज्ञापन दे करके साहब को बताया है, पर साहब कह रहे हैं कि नहीं, जिनको ट्रांसपोर्टर हैं और जिनको पहले प्लॉट मिल चुके हैं वो लोग जा कर के बसाएं, और उसके बाद के अंदर फिर अब जो बाकी लोग हैं वो आ जाएंगे। शहीद भगत सिंह नौजवान सभा अजमेर द्वारा आज आना सागर चौपाटी पर एवं आसपास के क्षेत्र में वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम के अंतर्गत लगाए गए वृक्षों को ट्री गार्ड लगाकर संरक्षित किया जाएगा
एवं इनका पालन पोषण भी आगामी 3 साल तक संस्था द्वारा किया जाएगा। वृक्षारोपण कार्यक्रम में नगर निगम महापौर धर्मेंद्र गहलोत, आयुक्त चिन्मय गोपाल, विधायक अनीता भदेल सहित संस्था के कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। आज के कार्यक्रम में शहीद भगत सिंह नौजवान सभा अजमेर द्वारा आज वृक्षारोपण का कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसके तहत अजमेर शहर में को संपूर्ण रूप से हरा भरा करने का एक प्रण लिया गया है, जिसकी आज यहाँ से शुरुआत की गई है। आज हम चौपाटी पर 53 पेड़ लगा रहे हैं, जिसको लगा ही नहीं रहे हैं, साथ में हम उसको अगले 3 वर्ष तक डेवलप भी करेंगे। इसमें अजमेर शहर में जिस भी कोने पे जहाँ पे भी मतलब पेड़ नहीं है, वहाँ तक जब तक ये पेड़ नहीं लग जाएंगे, जब तक संस्था इस कार्यक्रम को अनिवार्य जारी रखेगी। प्रमोद जैन।